Hi everyone, welcome back to another video, and today in this video we'll discuss about respiratory system disease। ठीक है, हम क्या करेंगे, एक एक दिन एक एक ड्रग के बारे में स्टडी करेंगे। हालांकि ये डिटेल स्टडी नहीं है, आप सभी को पता है। ये आज हम जिस बुक से पढ़ रहे हैं उसका नाम है चिकित्सा गाइड बाय कैलाश बंजारा। ये काफ़ी अच्छा बुक है प्राइमरी लेवल के लिए। ठीक है, मतलब आपको थोड़ा बहुत मतलब कफ क्या होता है, कफ में कॉजेस क्या होता है, साइन एंड सिम्टम क्या होता है, कफ कितने प्रकार के होते हैं एंड कौन से मेडिसिन इसमें दिए जाते हैं विथ ब्रांड नेम, ये सभी चीज़ें इस बुक में मेंशन है। तो आपको अगर ये बुक खरीदना अगर आप सोच रहे हो तो मैं आपको रेकमेंड कर सकता हूँ कि आप ये बुक ज़रूर से खरीद लीजिए। ठीक है, एंड यहाँ पर आज हम जो चीज़ पढ़ेंगे वो सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए। आप अपनी मर्जी से या इस नॉलेज को देख करके कोई भी मेडिसिन कंज्यूम ना करें। ये सर्वसाधारण के लिए मैं एक स्ट्रॉन्ग वार्निंग दे रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर जो भी ड्रग मेंशन है वो कफ में तो दी जाती है, लेकिन आप एक बार सोचिए कि मान लीजिए कोई भी इंसान हो, उसे कभी एक बीमारी नहीं होता है, उसे दो तीन चार प्रकार का बीमारी होता है। या फिर मान लीजिए एक बीमारी भी अगर होगा तो उस बीमारी के चलते उसके बॉडी में बहुत सारे चेंजेस भी मतलब हो सकता है। ठीक है, तो उसमें क्या होता है, जितने भी एलोपैथिक ड्रग आप देखोगे तो वहाँ पर बॉडी के कंडीशन के अकॉर्डिंग ड्रग होता है। ठीक है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हम सिंपल वीडियो में हम बता नहीं सकते हैं। ओके, तो हमेशा मैं ये रेकमेंड करूँगा कि आप डॉक्टर के सलाह से मेडिसिन लीजिए। ठीक है, ये सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है। ठीक, ओके, चलते हैं। कॉफ क्या होता है? कॉफ को हिंदी में कहा जाता है खांसी। ठीक है, कॉफ के बारे में देखते हैं। कॉफ गले और लंग्स के इन्फेक्शन के कारण उत्पन्न होता है। गला में और लंग्स में इन्फेक्शन के कारण कॉफ की उत्पन्न होता है। यह अपने आप में कोई डिजीज ना होकर के दूसरी डिजीज का सिम्टम है। ठीक है, मैंने आपको बताया था साइन एंड सिम्टम क्या होता है। सिम्टम वो होता है जो एक पेशेंट एक डॉक्टर को बताता है, एंड साइन वो चीज़ होता है जो डॉक्टर अपनी इन्वेस्टिगेशन करके पता करता है। अगर मैं कहूँ कि आपके ब्लड में हेमोग्लोबिन का परसेंटेज कितना है, क्या आप बता पाएंगे? नहीं बता पाएंगे। ठीक है, तो आपके बॉडी में क्या क्या प्रॉब्लम हो रहा है वो आप नहीं जानते हैं, लेकिन सिम्टम आप जानते हो। मान लीजिए आपको अभी वोमिटिंग हो जाएगा, इसका मतलब क्या है? आपको पता है वोमिटिंग आपको दिख रहा है। अगर आपको हेडेक हो रहा है तो आपको पता है, आप डॉक्टर को बोलोगे सर मेरे सिर में दर्द होता है, तो ये हो जाएगा, हेडेक हो जाएगा एक सिम्टम। लेकिन हेडेक क्यों हो रहा है? जब इसकी डॉक्टर इन्वेस्टिगेशन करेगा, एंड इन्वेस्टिगेशन करने के बाद जो भी डाटा डॉक्टर को मिलेगा उसे कहा जाता है साइन। सिंपल, इसमें इतना कंफ्यूजन होने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, एंड सबसे पहली बात, कॉफ आपको एक पता होना चाहिए, कॉफ कोई डिजीज नहीं है। कॉफ एक डिजीज नहीं है। ठीक है, लेकिन हुपिंग कॉफ जो होता है वो एक इन्फेक्टियस होता है, इन्फेक्टियस डिजीज। तो आगे चल करके पढ़ेंगे। यहाँ पर हुपिंग कॉफ के बारे में देखो, ये एक इन्फेक्टियस डिजीज है। नॉर्मल जो कॉफ होता है वो डिजीज नहीं होता है, लेकिन हुपिंग कॉफ एक इन्फेक्टियस डिजीज है। ठीक, नाउ कॉजेस की अगर बात करेंगे कि कॉफ होने का कारण क्या है। टॉन्सिलाइटिस मतलब गिल्टियों में सूजन, स्ट्रेप थ्रोट मतलब खराब गला होने से भी आपका कफ हो सकता है। कॉमन कोल्ड मतलब सर्दी जुकाम जब आता है बरसात के मौसम में या सीजन चेंज होने से
आपको सर्दी जुकाम लग जाता है ना, तो तब भी आपको कफ हो सकता है। लारिंजिटिस, ठीक है, लारिंजिटिस मतलब स्वरयंत्र प्रदाह, स्वरयंत्र प्रदाह, तो लारिंजिटिस होने से भी आपको कफ हो सकता है। वायरल इन्फेक्शन जैसे कि आपका चिकन पॉक्स हो गया, मेजल्स हो गया, मोनोन्यूक्लियोसिस, ये सब होने से भी कफ हो सकता है, ठीक है। दूसरी बात, हुपिंग कफ होने से भी हो सकता है, जिसे काली खांसी और कुकर खांसी बोला जाता है। एलर्जी होने से भी आपको कफ हो सकता है। अस्थमा जिसको दमा बोला जाता है, ये होने से भी कफ हो सकता है। क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, पुराना श्वसनी शोथ, अगर ये होगा, क्रोनिक लंबे समय से चले आ रहा है, ब्रोंकियल ट्यूब में इन्फ्लेमेशन हो रहा है, ठीक है, तो ये हो सकता है। ट्यूबरकुलोसिस मतलब क्षय रोग जिसे हम बोलते हैं, तो ये सब होने से कफ होने का चांसेस है ना। अगर कफ की टाइप देखेंगे तो खांसी आमतौर पर 3 प्रकार का होता है, 3 टाइप के खांसी होता है। एक ड्राई कफ, एक मॉइस्ट कफ एंड तीसरा होता है हुपिंग कफ। तो ड्राई कफ को सूखी खांसी बोला जाता है, मॉइस्ट कफ को बलगम वाली खांसी बोला जाता है, हुपिंग कफ को काली खांसी बोला जाता है। सो दौरे के रूप में आने वाले ये सब खांसी होते हैं। नाउ ड्राई कफ क्यों होता है? गर्म वस्तुओं का काफ़ी अधिक यूज तथा असावधानी के कारण लंग्स में कफ उत्पन्न होकर के ये सूख जाता है। लंग्स में क्या होगा? कफ उत्पन्न होकर के वो सूख जाता है। इसका मेन कारण है कि अगर आप ज़्यादा ड्राई, बहुत हॉट चीज़ को आप मान लीजिए बहुत ज़्यादा गर्म पानी का सेवन कर रहे हैं, ठीक है, तो इसके कारण क्या होगा? लंग्स में कफ उत्पन्न होकर के ये सूख जाता है। इस प्रकार की खांसी में स्पुटम नहीं आता है अथवा बहुत खांसते पर थोड़ा सा म्यूकस बाहर निकलता है, ठीक है, मतलब आप खांसते खांसते पूरा आपका दम बेहाल हो जाएगा, हाल एकदम बेहाल हो जाएगा, ठीक है। इसमें पेशेंट की चेस्ट में कंजेशन होता है। जाहिर सी बात है, इतना अगर खांसोगे तो आपको अनकंफर्टेबल फील होने के साथ साथ आपके सीने में दर्द महसूस होगा। इसमें लॉन्ग्स के दोनों स्तर कहीं कहीं चिपक जाते हैं तथा साथ ही हेडेक रहता है, ओब्वियसली हेडेक रहेगा। इस प्रकार की कफ में साए साए की वॉइस सुनाई देती है। इस ये ड्राई कफ को पहचानने का 2 तरीका होता है। एक तो होता है साए साए की ये वॉइस सुनाई आपको देगा। दूसरी क्या चीज़ है कि बहुत ज़्यादा खांसने पर थोड़ा सा म्यूकस बाहर आएगा। ଖେଙ୍କାର ଓଡ଼ିଆରେ ଯେଉଁଟା ଖେଙ୍କାରା ଆମେ କହୁଛେ, ତ ସେଇଭଳିଆ ସ୍ଥିତି ହେଇପାରିବ। ମାନେ स्पुटम ଆସିବନି, स्पुटम ଆସିବନି, ठीक है। स्पुटम बहुत खांसते खांसते थोड़ा सा आएगा, तो ये हो गया ड्राई कफ। ड्राई कफ को पहचानने का तरीका है कि स्पुटम आराम से कभी तो नहीं आएगा। सेकंड चीज, साए साए की वॉइस सुनाई देगा। इसको पहचानने का जो क्लिनिकल साइन है, क्लिनिकल जो सिम्टम है, ठीक है, क्लिनिकल जो सिम्टम होता है वो जनरली ये 2 होता है ना। यहाँ तक हमने कंप्लीट कर दिया। ओके, यहाँ पर सभी मेंशन है। इसमें खांसी बार बार उठती है, जाहिर सी बात है, खांसते वक्त काफ़ी पेन होता है, चेस्ट में पेन होगा। नाउ कमिंग टू द मॉइस्ट कफ। इस प्रकार के खांसी में स्पुटम आराम से और अधिक मात्रा से बाहर निकलता है। आराम से आएगा और प्रचुर मात्रा में आएगा, मतलब सफिशिएंट अमाउंट। आप मतलब देख करके भी बता सकते हो कि ये मॉइस्ट कफ है या ड्राई कफ है। इसमें एक तो आराम से आएगा और अधिक मात्रा में आएगा। जब आराम से आएगा और अधिक मात्रा में आएगा तो ये मॉइस्ट कफ। अगर यहाँ पर देखो ड्राई कफ में क्या हो रहा था, इस प्रकार की खांसी में स्पुटम नहीं आता है अथवा बहुत खांसने पर थोड़ा सा म्यूकस बाहर निकलता है। इसका ठीक ऑपोजिट ये है, इसमें एक तो आएगा नहीं, अगर आएगा थोड़ा बहुत आएगा, ठीक है। आमतौर पर 1-2 दिन ड्राई कफ रहने के बाद
रेस्पिरेटरी सिस्टम की म्यूकस मेम्ब्रेन में सेंसिटिविटी हो जाती है, जिससे म्यूकस ज़्यादा निकलता है। सो 1-2 दिन ड्राई कफ रहने के बाद रेस्पिरेटरी सिस्टम का जो म्यूकस मेम्ब्रेन है वो स्टिमुलेट हो जाता है, उसके कारण म्यूकस ज़्यादा निकलता है। हुपिंग कफ एक इन्फेक्टियस डिजीज है। देखो, नॉर्मल कफ जो होता है वो एक डिजीज नहीं है, लेकिन इसके आगे अगर हुपिंग वर्ड लग गया तो ये एक डिजीज को इंडिकेट करेगा। बस यही उसका पार्थक्य है। यह कम्युनिकेबल है, मतलब इन्फेक्टियस हो गया मतलब कम्युनिकेबल, ठीक है। जिसमें खांसते वक्त कफ आता है तथा सांस लेते वक्त हुप की आवाज़ सुनाई देती है। हुप आवाज़ जैसे हमने पढ़ा था कि ड्राई कफ में साए साए की वॉइस सुनाई देगी, उसी तरीके से हुपिंग कफ में हुप की आवाज़ सुनाई देगी। इसी कारण से इसे हुपिंग कफ बोला जाता है। साए साए, इसमें हुप हुप की आवाज़ आएगा और इसमें साए साए की वॉइस सुनाई देगा, ठीक है। थोड़ा क्लिनिकल प्रैक्टिस होने के बाद मतलब आपके साथ ये फिट बैठ जाएगा। पहले पहले आप इस प्रकार से साउंड को रिकॉग्नाइज नहीं कर पाएंगे, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे आप प्रैक्टिस बढ़ता रहेगा, रोगियों के संस्पर्श में आप आते जाओगे, तो आप क्लियरली बता दोगे कि ये ड्राई कफ है या मॉइस्ट कफ है या हुपिंग कफ है, तो वो धीरे धीरे आता है। इंस्ट्रक्शन: कफ की वास्तविक कारणों को पता लगा करके ही ट्रीटमेंट शुरू करना चाहिए। हल्का गर्म पानी पीना चाहिए, ठीक है, थोड़ा बहुत ल्यूक वार्म वाटर जिसे बोलते हैं। पेशेंट को बेड रेस्ट करना चाहिए। क्यों करना चाहिए? क्योंकि हमने देखा है ड्राई कफ में खांसते खांसते पेशेंट का हाल बेहाल हो जाता है, तो इसीलिए बेड रेस्ट रिकमेंडेड है। पेशेंट को स्मोकिंग तथा अल्कोहलिज्म नहीं करना चाहिए। एक तो ऊपर से आपका ब्रोंकियल ट्यूब ब्रोंकाइटिस हो रहा है, ठीक है, तो पहले से मतलब इन्फ्लामेशन हो रहा है, तो अगर ये सब चीज़ें करोगे तो ये अधिक सीवियर हो सकता है, चीज़ों को और बिगाड़ देगा। स्पाइसी तथा फ्राइड फूड नहीं खाने चाहिए, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी आपका ट्रैक्ट स्मूथ नहीं है। पेशेंट को न्यूट्रिशन रिच डाइट लेनी चाहिए ओब्वियसली। नाउ ट्रीटमेंट। ड्राई कफ में देखो, ड्राई से कैसे पता लगोगे? ये होता है एक सिरप एस्कोरिल डी, इसमें डी लिखा गया है, ठीक है, डी फॉर ड्राई, सिरप एस्कोरिल डी। और कैसे पता लग सकते हो? यहाँ पर जितने चीज़ दिया गया है इसको भूल जाओ, सीधा ये कंपोजिशन को देखो, डेक्स्ट्रोमेथोर्फन। अगर कंपोजिशन में डेक्स्ट्रोमेथोर्फन आ गया तो ये ड्राई कफ को इंडिकेट करेगा। पहचानोगे कैसे? यहाँ पर भी डेक्स्ट्रोमेथोर्फन में डी है, यहाँ पर भी डी है, तो ये ड्राई कफ जानने के लिए, ठीक है। तो सिरप एस्कोरिल डी में क्या कंपोजिशन है? डेक्स्ट्रोमेथोर्फन हाइड्रोब्रोमाइड है, फिनाइल एफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड है एंड क्लोरफेनिरामिन मालिएट होता है। 1 चम्मच सुबह दोपहर शाम। 1 चम्मच कितना होता है? 5 ml का होता है, तो 5 ml सुबह दोपहर शाम को आपको लेना चाहिए। हालांकि अडल्ट के लिए आजकल दिया जाता है 10 ml दिन में 3 बार, ठीक है, ये दिया जाता है। लेकिन हमेशा स्टार्ट लो डोज से अगर करोगे तो अच्छा है, क्योंकि कुछ पेशेंट होते हैं ना, हम ऐसे क्या है, मान लीजिए जहाँ पर हम क्लिनिकल स्किल सीखने जाते हैं वहाँ पर सभी 10 ml दिन में 3 बार ऐसे बोलते हैं, लेकिन हमें ये चीज़ समझना पड़ेगा हर पेशेंट के लिए मतलब जनरलाइज डोज भी काम नहीं करता है। कुछ कुछ पेशेंट होते हैं वो 5 ml दिन में 3 बार अगर दोगे वो भी ठीक हो जाते हैं। तो हमेशा मतलब ये चीज़ आपको नहीं सोचना चाहिए कि कालिदास ने कहा है नाक के सीधे चलो, आगे चाहे खाई आए या कुछ भी आए, नाक के सीधे चलो। तो ऐसा अगर गलती करोगे तो फिर बात बनेगा नहीं, ठीक है। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। अगर मान लीजिए आपके पास सिरप एस्कोरिल डी नहीं है, अवेलेबल नहीं है, तो इसका ऑल्टरनेटिव क्या है? सिरप ग्रिलिंगटस, वेरी फेमस ब्रांड नेम। इसमें गुआफेनिजिन होता है। अगेन देखो डेक्स्ट्रोमेथोर्फन आ गया, डेक्स्ट्रोमेथोर्फन हाइड्रोब्रोमाइड इधर भी है एंड डेक्स्ट्रोमेथोर्फन हाइड्रोब्रोमाइड इधर भी है।
अमोनियम क्लोराइड एंड क्लोरफेनिरामिन मालिएट। ये देना पड़ेगा 1 चम्मच सुबह दोपहर शाम। 1 चम्मच कितना होता है? 5 ml होता है। और इसको जब भी आपको देना है, इस बॉटल के साथ एक कैप आता है जिस ये पूरा मेजरेटेड होता है, ठीक है। तो हमेशा आप जो रसोई में जो चम्मच यूज करते हो उससे आपको नहीं देना है। वो जो कैप आता है ग्रेजुएटेड, जो बॉटल जो कैप होता है ना, उसमें मार्किंग होता है 5 ml, 10 ml, 2.5 ml, तो उसी में आपको देना है। अगर मान लीजिए आपके पास सिरप ग्रिलिंग टस नहीं है, अवेलेबल नहीं है, तो आप जा सकते हो सिरप ग्रिलिंग टस एल। ऐसा एल से आप लिक्विड ऐसे मत समझना, क्योंकि अगर एल से आप लिक्विड समझोगे तो फिर लिक्विड क्या हो जाएगा? आपका मॉइस्ट कप हो जाएगा। तो ऐसा अगर आप समझोगे तो गड़बड़ हो जाएगा। सो सिरप ग्रिलिंग टस एल, ठीक है। इसमें एल से लेवोक्लोपेरास्टिन फेंडिजॉइट है। कई बार क्या होता है, जैसे हमने यहाँ पर बात किया था कि एस्कोरिल डी से ड्राई, तो ये कई बार सच भी होता है, झूठ भी हो जाता है। हमेशा आपको सॉल्ट कंपोजिशन को फोकस करना है कि इसके अंदर सॉल्ट कंपोजिशन क्या है, ठीक है। तो सिरप ग्रिलिंग टस एल है, मतलब लेवोक्लोपेरास्टिन फेंडिजॉइट, इसमें सॉल्ट है, ठीक है। इसमें ये मेडिकामेंट है, तो ये एक ड्राई कॉफ में यूज होने वाला मेडिकामेंट है, ठीक है। इसके बारे में डिटेल भी पढ़ेंगे। 1 टेबलस्पून सुबह दोपहर शाम। 1 टेबलस्पून कितना होता है? 15 ml होता है, ठीक है। यहाँ पर 1 टेबलस्पून आपका 15 ml भी ये हमने लिखा भी है, ठीक है। 1 टेबलस्पून जो होता है 15 ml होता है। सुबह दोपहर शाम को खाने के बाद आप इसे दे सकते हो, ठीक है। ये हो गया हमारा किसकी बात? ड्राई कॉफ की बात। नाउ मॉइस्ट कॉफ की अगर हम देखेंगे, मॉइस्ट कॉफ में जो मेडिसिन दिया जाता है वो होता है सिरप ग्रिलिंग टस BM, ठीक है। ग्रिलिंग टस, यहाँ पर ग्रिलिक टस लिखा गया है, ये गलत है। ग्रिलिंग टस BM ये सही है, ठीक है। सिरप ग्रिलिंग टस BM, इसमें क्या होता है? टॉर्ब्यूटालिन सल्फेट होता है, ब्रोम हेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड होता है। ये भी वही आपका 10 ml दिन में 3 बार या फिर 5 ml दिन में 3 बार, ठीक है। अगर ये नहीं मिलेगा तो टैबलेट ग्रिलिंग टस BM, वही सेम चीज़, यहाँ पर सिरप है, यहाँ पर टैबलेट है, तो इसमें भी टॉर्ब्यूटालिन सल्फेट एंड ब्रोमोहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड होता है। ये 1 गोली सुबह दोपहर शाम आप दे सकते हो। अगर मान लीजिए ये भी अवेलेबल नहीं है तो एक सिरप आता है जिसका नाम है चेस्टन प्लस करके। इसमें गुआफेनिजिन होता है, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड होता है, टॉर्ब्यूटालिन होता है। ये भी वही 10 ml, सभी चीज़ें 10 ml दिन में 3 बार या फिर 5 ml दिन में 3 बार आप दे सकते हो। अगर हुपिंग कफ हो, ठीक है, अगर हुपिंग कफ हो तो उस केस में सिरप ग्रिलिंग टस CD। हुपिंग कफ में क्या मेडिसिन, क्योंकि मॉइस्ट कफ हमारे लिए ख़त्म हो गया है, ठीक है। अभी चलते हैं हुपिंग कफ। तो हुपिंग कफ में सिरप ग्रिलिंग टस CD दिया जाता है, जिसमें कोडिन फॉस्फेट एंड क्लोरफेनिरामिन मालिएट होता है, ठीक है। ये भी वही, या तो 5 ml दिन में 3 बार या फिर 10 ml दिन में 3 बार, ठीक है। इसके साथ साथ एंटीबायोटिक इस केस में दिया जाता है क्योंकि इन्फेक्शन होता है, क्योंकि हुपिंग कफ हम ये क्या है? ये एक इन्फेक्टियस डिजीज है, तो जहाँ इन्फेक्शन टर्म आ गया वहाँ एंटीबायोटिक आ जाएगा। तो इसमें कैप्सूल नोवामॉक्स 500 दिया जाता है, जिसमें अमोक्सिसिलिन ट्राईहाइड्रेट होता है। 1 कैप्सूल सुबह शाम 5 दिन तक आप दे सकते हो। या फिर आप अगर ये अवेलेबल नहीं है तो टैबलेट एल्टोसिन 500, जिसमें एरिथ्रोमाइसिन एस्टोलेट होता है। 1 गोली सुबह शाम 5 दिन तक, ये भी वही सेम 1 टैबलेट दिन में 2 बार
5 दिन के लिए। सो टोटल आपको 10 टैबलेट लेना पड़ेगा। जाहिर सी बात है सभी चीज़ें खाने के बाद, ठीक है, आफ्टर फूड। अगर बात किया जाएगा टैबलेट लेवोफ्लॉक्स 500, ठीक है, टैबलेट लेवोफ्लॉक्स 500 जिसमें लेवोफ्लॉक्सासिन 500 mg होता है। एक गोली सुबह शाम 5 दिन के लिए आपको खाना पड़ेगा। अगर लेवोफ्लॉक्सासिन भी अवेलेबल नहीं तो टैबलेट ओडिरॉक्स 300 जिसमें रॉक्सीथ्रोमाइसिन 300 mg का होता है। ये रोजाना एक गोली 5 दिन तक 1 टैबलेट ओडी आप ले सकते हो, ठीक है। अगर कोल्ड है या फिर बॉडी एक है, दोनों है, तो इस केस में टैबलेट सॉल्विन कोल्ड दिया जाता है, वेरी फेमस ब्रांड नेम। तो इसमें पैरासीटामोल 500 mg, फिनाइलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड भी प्रेजेंट रहता है एंड क्लोरफेनिरामिन मैलिएट आपका 2 mg होता है। एक गोली सुबह शाम दी जा सकती है, 1 टैबलेट दिन में 2 बार खाने के बाद इसे खा सकते हैं। लेकिन अगर कफ ज़्यादा सीवियर हो और कंट्रोल नहीं हो रहा है तो इस केस में इंजेक्शन मोनोसेफ 1 ग्राम दिया जाता है, जो कि सेफ्ट्रिएक्सोन सॉल्ट कंपोजिशन इसमें प्रेजेंट होता है। ये सिरा मार्ग में दिया जाएगा, मतलब इंट्रावेनस दिया जाएगा और धीरे धीरे दिया जाना चाहिए। बहुत स्लो इसमें इंजेक्शन जाएगा। उपयुक्त सभी प्रकार के उपचार करने के बाद भी अगर आराम ना मिले तो निम्न इन्वेस्टिगेशन करवाना चाहिए, जैसे कि स्पुटम, एफबी एंड कल्चर, ब्लड शुगर टेस्ट आपको करना पड़ेगा, HIV टेस्ट करना पड़ेगा, एक्सरे करना पड़ेगा, हेमोग्लोबिन की परसेंटेज चेक, WBC, ESR। तो आजकल के ये सब के लिए आपका CBC टेस्ट आ जाता है, ठीक है, CBC टेस्ट में ये सब वैल्यू मिल जाएगा, ठीक है। और बाकी जो चीज़ स्पेसिफिक होगा वो यही जनरली होता है, ठीक है। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं। हर दिन कम हम कोशिश करेंगे कि ऐसे एक एक टॉपिक को कवर किया जाए। ये आपके अंदर एक जनरलाइज्ड आइडिया क्या करेगा, थोड़ा बहुत आपको आइडिया मेडिसिन के बारे में हो जाएगा, थोड़ा बहुत आइडिया आपके उस पर्टिकुलर डिजीज़ के बारे में हो जाएगा कि इस डिजीज़ क्या होता है, इसका टाइप क्या होता है, इसका कॉज क्या होता है, साइन एंड सिम्टम। मेन चीज़ यहाँ पर जब ऐसे चीज़ आपको पढ़ोगे तो आपको इम्पोर्टेंट जानकारी पता है क्या मिलेगा। एक तो कॉज के बारे में जानोगे, दूसरा होता है साइन एंड सिम्टम के बारे में जानोगे, जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है, ठीक है। एंड स्पेशली जब हम बड़े बड़े बुक पढ़ेंगे, पता है कई बार बड़े बड़े बुक पढ़ने के बाद भी मतलब ये पता नहीं चलता है। जैसे मान लीजिए कॉफ एक डिजीज नहीं है, कॉफ एक डिजीज नहीं है, पता है। बड़े बड़े बुक जब पढ़ोगे वहाँ पर ये सब चीज़ें कई बार मेंशन भी नहीं होता है कि ये एक डिजीज है, ऐसा करके। तो ये छोटे छोटे बुक पढ़ने का यही फ़ायदा होता है। और दूसरा फ़ायदा क्या होता है, जब आप बड़े बड़े चीज़ों को पढ़ोगे वहाँ पर सारे चीज़ एक तो इंग्लिश लैंग्वेज में है। बात सिर्फ लैंग्वेज का इशू नहीं भी है, कई बार क्या होता है, कई चीज़ पढ़ने के बाद क्योंकि आप एक एक चीज़ को जब समझोगे तब तक बहुत लेट हो जाएगा, तो आपके पास इतना टाइम भी नहीं, तो टाइम का इशू भी बहुत ज़्यादा है। एंड कई बार आपको पता भी नहीं लगेगा कि इस केस में क्या क्या मेडिसिन दिया जाता है। तो अगर आप पहले छोटे छोटे लेवल में ये जो छोटे छोटे बुक होता है ना, ये काफ़ी मतलब सेंस बन जाता है, ठीक है। कहते हैं ना, बड़े बड़े जो काम नहीं करते हैं छोटे छोटे वही काम कर जाते हैं। ये सच्चाई है, शिक्षा व्यवस्था की ये सच्चाई है। कई बार बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन में जाकर के आप जो नहीं पा सकते हो वो आप छोटे इंस्टीट्यूशन से पा सकते हो, ये सच्चाई है। एंड इसे हमें स्वीकार करना पड़ेगा। तो आप हमें बोल सकते हो अपने कमेंट बॉक्स में,
हम धीरे धीरे कोशिश करेंगे सारे वीडियो को डालने के लिए। एंड ये वीडियो कैसा लगा आप हमें बता सकते हैं। एंड अगर ये बुक आप अगर ख़रीदना चाहते हो तो आप डेफिनेटली इस बुक को परचेज कर सकते हो, ठीक है। काफ़ी अच्छा बुक है, रिटन बाय कैलाश बंजारा सर, ठीक है। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, थैंक्स फॉर वॉचिंग।